सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट। और ये बिल्कुल फ्री दोस्तों, आपका दोस्त और होस्ट आ गया है आपको बताने कि आप कैसे अपना खुद का पीसी बिल्ड कर सकते हैं, वो भी 75,000 में, वो भी बहुत अच्छे एंट्री लेवल कंपोनेंट्स के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मैं अपनी इसी ब्राउज़र में जा रहा हूँ। तो दोस्तों, हम लोग सबसे पहले इस्तेमाल कर रहे हैं जी स्किल का ट्राइटन Z 3000 मेगाहर्ट्ज़ का 8 GB का एक स्टिक रैम। दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया रैम स्टिक है दोस्तों। इसका मैंने भी एक्सपीरियंस लिया है। इसकी RGB इतनी ब्यूटीफुल है कि आप पूछो मत। तो चलो दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। तो अगला है हमारा SMPS। बबुआ, ये SMPS तो बढ़ुआ है, मेरा मतलब बढ़िया है। तो दोस्तों, हम लोग इस्तेमाल किया है कॉर्सर का CX650M 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड सेमी मॉड्यूलर कॉर्सर का इतना बढ़िया है बबुआ कि आप पूछो मत। दोस्तों, अब चलते हैं अगली वीडियो की ओर, मतलब कि अगले पार्ट की ओर। तो हम लोगों का अगला पार्ट है ये लाजवाब दिखने वाला केस। दोस्तों, तो आज हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं थर्मलटेक का व्यू 27, वो भी मिड टावर केस है दोस्तों। और बबुआ सुनो ना, ये ना हाँ बड़ा ही मस्त केस है बबुआ। आप इसको देखोगे ना तो आपको इससे प्यार हो जाएगा, मतलब कि अनबॉक्सिंग करके देखोगे तो। चलो अब आगे हम बढ़ते हैं अगले पार्ट की ओर। तो अगला पार्ट है हमारा ग्राफिक कार्ड। तो दोस्तों, ये है हमारा ग्राफिक कटवा। तो दोस्तों, हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं GeForce का GTX 1060, वो भी 3 GB का दोस्तों। ये हमारे लिए बहुत है भैया। आप चाहो तो दूसरा लगा सकते हो, MSI का भी लगा सकते हो, दूसरा भी लगा सकते हो। वैसे मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। क्योंकि मुझसे पूछ लो, क्योंकि मेरे को पता है दोस्तों, क्योंकि मैंने इसको खुद ही इस्तेमाल किया है। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं कोर कंपोनेंट की ओर। तो अगला कंपोनेंट है हमारा हार्ड ड्राइव। दोस्तों, मैं बताऊं, ये हार्ड ड्राइव में ना बहुत स्पेशल चीज है, क्योंकि ये हार्ड ड्राइव है दोस्तों। अब आप इसको देखोगे तो बबुआ ससुरा चक्कर खा के गिर जाओगे। ये इतना चक्कर मारता है, 7000 RPM की इसकी स्पीड है बबुआ। इतना स्पीड तो हम अपने जमाने में ही चले। तो अब अगले कंपोनेंट की ओर बढ़ेंगे। तो अगला कंपोनेंट है हमारा SSD। तो बबुआ, ये SSD आपके हार्ड ड्राइव से भी बहुत तेज रहता है दोस्तों। और हम इस्तेमाल कर रहे हैं WD का ग्रीन M.2 120 GB का SSD। आप चाहो तो सैमसंग का भी ले सकते हो, मगर उसका 120 GB का वेरिएंट आता नहीं है दोस्तों। तो बबुआ सुनो ना, हमको एक बढ़िया सा 120 GB का SATA SSD दे दो। आप चाहो तो SATA ले सकते हो, किंगस्टन का UV400 120 GB का SATA SSD। तो आगे बढ़ते हैं एक और कंपोनेंट की ओर। तो अगला कंपोनेंट है दोस्तों हमारा सबसे बढ़िया चीज,
मदरबोर्ड। तो हम लोगों ने मदरबोर्ड चुना है Asus का ROG Strix P360 मदरबोर्ड। दोस्तों, ये मदरबोर्ड की परफॉर्मेंस आप पूछिएगा नहीं, क्योंकि बबुआ को तो ये सब कुछ अच्छे से पता है। तो बबुआ, जरा आप ही बता दो। अच्छा, तो हम ये बताएंगे। तो ये बहुत बढ़िया मदरबोर्ड है बटुआ। हमने इसको बहुत बढ़िया से इस्तेमाल किया। इसका बहुत बढ़िया हमको एक्सपीरियंस रहा है दोस्तों। तो अगला कंपोनेंट बढ़ता है दोस्तों। ये हमारा लास्ट कंपोनेंट, मतलब कि फाइनल कंपोनेंट, जो सबसे बढ़िया रहता है दोस्तों। ये हमारा इंटेल का i5 8400 है। तो बबुआ जी, और कुछ बताइए हमको इसके बारे में। तो हम बताएंगे, तो ये बहुत बढ़िया प्रोसेसर बेटवा। इसको ना हम बहुत बढ़िया गेमिंग कर सकते हैं इसके साथ। इसकी बूस्ट क्लॉक है 4.0 गीगाहर्ट्ज की बबुआ। तो बबुआ जी, और कुछ बताइए ना इसके बारे में। दोस्तों, हम बोल रहे हैं बबुआ जी, तो इसके साथ स्टॉक कूलर जो आता है वो बहुत ही घटिया टाइप से आता है दोस्तों। तो आप चाहो तो दूसरा ले सकते हो, वरना फिर आप इसी को चला सकते हो। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में। तो मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया। तो सारे सामान की लिस्ट है। इस लिस्ट का प्राइस और लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल के रखूँगा, आप ज़रूर देखिएगा। वैसे प्राइस हम अभी बता देते। इसके प्राइस लगभग 73 से 74,000 के बीच में रहेगी दोस्तों। इसको देखना मत भूलिएगा और बिल्ड करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाता रहूँगा आपके लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। तो हेलो दोस्तों, आपको अच्छा लगेगा फिर नहीं दोस्तों वीडियो? बताइए दोस्तों, कैसे लगा आपको वीडियो? हमारे बबुआ जी और टब्बुआ जी कैसे लगे आपको? बहुत बढ़िया लगे।